हाँ हेलो। अरे यार मैं भी यही सोच रहा हूँ। अरे कोई दूध छोड़ के चले जाए अपने घर में, मज़े ही मज़े। कोई कलेजी ला के खिला दे, मज़े ही मज़े। कोई चूहे छोड़ दे हमारे ऊपर, मज़े ही मज़े। कोई घर का खाना साला छोड़ दे, मज़े ही मज़े। अरे मज़े मज़े हैं, सब छोड़ दें, गोश्त के लोथड़े फेंक दे हमारे ऊपर, मज़े ही मज़े। अरे हमारे मज़े हैं, अगर फेंक दे तो मज़े ही मज़े हैं। कोई भेजा फेंक जाए, मज़े ही मज़े। कोई पाए फेंक दे, मज़े ही मज़े। कोई सिरी पाए फेंक दे, मज़े ही मज़े। कोई दूध छोड़ जाए मलाई वाला, मज़े ही मज़े। हाँ भाई हमारे तो मज़े ही मज़े हैं।